बाइक के पिस्टन में रिंग कैसे डालें। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। रिंग डालते समय इन जो होता है इनका निशान पिस्टन का ये ऊपर की साइड होता है और ये जो है नीचे की साइड। और रिंग कैसे डालते हैं देखिए। रिंग डालने से पहले सबसे पहले लॉक लगता है इसमें। हाँ इधर इधर आ जाओ। अब अभी तुमसे गिन लग गया लोग। लाइट बची लाइट चली गई। इनके मैंने रखा तुमने कहा ये सारी चार्ज आ गए लाइट आ गई। मैं दिन जाता हूँ कपड़े की मिलने जाली वाला रिंग। और ये कौन सी है आपको भैया हाँ हमें लगी क्या क्या बैटरी बाइक की बैटरी तो मैंने बेच दी भाई। है बेच दी। इतनी बेच देगी थोड़े 5-7 दिन में फिर निकल जाएगी। किसी की जब देते हैं। चल 10 सैक की नहीं जाएगा 10 सैक है नहीं भाई अरे दे देंगे वैसे। थोड़ा 150 की हो गए सर मैंने तो कर लिया मैं आप दोनों भाई की वीडियो बनाऊंगा। हाँ अभी आ रहा रुक जा। जरा रब्बा का वीडियो आया सब हैं? जब मैं सामान भर आया फिर सारे चले गए यहाँ से हाँ जब काम की पारी आ गए जब देखो गिनो कितने बैठे गिनिए घंटा भी ना होता। हाँ जा बोला सामान खाया देख के सारे रिबर ले हाँ फिर जरा रब्बा हमारे हैं और या तुम्हें साबिर का खुशी हो गई हाँ जब हमारा सामान में वापस लग गई है चाय मिल गई। हाँ अपना अब काम काला हो का गया। बुड्ढा है कि चाय बुकते हैं देने वाली अब देखो यार बैठा सटा टेको हाँ, चाय वो पी निकल गए जाएगा। 5 मिनट यहाँ तुम्हें 3 टाइम देते जरा मैं हाँ। देख सकते हैं आप रिंग किस हिसाब से। जाली वाला रिंग बीचों बीच और जो हल्का रिंग है एक यहाँ पर एक यहाँ पर और हैवी जो रिंग है एक यहाँ जिस पर टॉप 2 और टॉप 1 यहाँ पर।